الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وقال تعالى فاستبقوا الخيرات. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. گزشتہ جمعہ کو میں نے ہمارا معاشرہ اور اسلام کے عنوان پر کچھ گزارشات کی تھی جن میں یہ عرض کیا تھا کہ ہمیں اپنے معاشرے کی، اپنی ذات کی، اپنے گھر کی تربیت کی شدید ضرورت ہے. اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ہماری تربیت نہ ہونا ہمارے لیے بہت سارے مسائل کا سبب ہے، اور اگر ہم اس طرف توجہ دے لیں اور اپنی اسلامی تربیت کر لیں تو یہ جتنے مسائل ہمارے سامنے کھڑے ہوئے ہیں یہ اپنے آپ ہی حل ہو جائیں گے. بنیادی جو کمیاں ہمارے اندر ہیں ان کی طرف ہم توجہ دیں اور انہیں دور کرنے کی کوشش کریں، اور یہ ذمہ داری ہر فرد کی ہے، انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی. اسلام وہ دین ہے کہ جس نے اپنے ماننے والوں کو زندگی گزارنے کا سب سے بہتر سلیقہ سکھایا ہے. جو اصول ہمیں اسلامی تعلیمات سے ملتے ہیں وہ اصول دنیا کے کسی بھی مذہب میں موجود نہیں ہیں. اسلام کے بڑے امتیازات ہیں، بڑی خوبیاں ہیں، بڑے محاسن ہیں. ہم کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کے دین کو سمجھیں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں. ہماری عملی زندگی بے انتہا کوتاہیوں کا شکار ہے. کسی بھی شعبے میں ہم دیکھ لیں تو ہم بہت پیچھے نظر آتے ہیں. اسلام نے جہاں عقیدہ توحید کی تعلیم دی ہے، عبادات اپنے ماننے والوں پر فرض کی ہیں، انہی کے ساتھ ساتھ خدمت خلق کی طرف خاص توجہ دلائی ہے، لوگوں کی خدمت، عام انسانوں کی خدمت، مسلمانوں کی خدمت، غریبوں کی خدمت، یتیموں اور مسکینوں کا خیال رکھنا، اس طرف خاص توجہ دلائی. قرآن کریم کا آپ مطالعہ کریں تو بے شمار آیات آپ کو اس مضمون کے مل جائیں گی جن میں اللہ رب العالمین نے اغنیاء کو، اصحاب خیر کو، استطاعت رکھنے والے لوگوں کو غریبوں کی طرف متوجہ ہونے کا حکم دیا ہے. معاشرے میں بسنے والے کمزور لوگوں کو اٹھانے کی طرف متوجہ کیا ہے.
बेशुमार आयात मिलेंगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात तैयबा आप पढ़ जाइए, बल्कि नबूवत की हयात से पहले की जो ज़िंदगी 40 साल ज़िंदगी है उसको भी आप पढ़ जाइए, तो वहाँ आपको अल्लाह की तौहीद और खिदमत के साथ में खिदमत खल्क आपको मिलेंगी। आम लोगों की खिदमत, बेसहारा लोगों की खिदमत, बे मजलूमों की खिदमत, जिनको इंसाफ नहीं मिल रहा है उनके लिए इंसाफ की हसूलियाबी की कोशिश, ये सारी चीज़ें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में आपको मिलेंगी। मैंने जो आयात पढ़ी हैं इन आयात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वफ़अलु الخير لعلكم تفلحون, खैर और भलाई के काम करो ताकि तुम फलाह पा सको। खैर का काम, भलाई का काम, आयत आम है, सारी इंसानियत के लिए भलाई का काम करना है, सारी इंसानियत के लिए फलाह का काम करना है, और अल्लाह ने इससे मशरूत कर दिया है कामयाबी को ताकि तुम फलाह पा सको, कामयाब हो सको। इसी तरह फरमाया दूसरी जगह फस्तबिकुल खैरात, नेकियां अंजाम देने में सबकत करो, भलाइयों को अदा करने में सबकत करो, दौड़ो, जल्दी करो, उसमें ताखीर मत करो। और इस तरह कुरान मजीद में और भी आयात है, तो कुरान मजीद का आप मुताला कर लें। बड़ी मुश्किल ये है हमारी कि हम पढ़ते नहीं हैं, और कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है अव्वल से अखीर तक, लेकिन उसकी मजलूमियत ये है कि उस पर ईमान रखने वाले, उससे मोहब्बत करने वाले, उस पर जान निसार करने वाले उसकी तालीमात पर तवज्जो नहीं देते। अगर आज हम कुरान मजीद की तालीमात पर अमल करने वाले बन जाएं तो हम दुनिया के सबसे मुमताज़ लोग होंगे, सबसे बेहतर लोग होंगे। इकबाल ने कहा था सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, कि तुझसे काम लिया जाएगा दुनिया की इमामत का। तो हम दुनिया की इमामत के लिए बरपा किए गए हैं उम्मत मुस्लिमा, ये सारी दुनिया में बसने वाले इंसानों की इमाम है, लेकिन आज हमारी पोजीशन बहुत ख़राब है, और मैं और आप इसको जानते हैं और जानना चाहिए। हम में से बहुत से लोगों को एहसास भी नहीं है। दुनिया में रोज़ हादसात होते हैं, किसी भी हादसे से हम सबक सीखने के लिए तैयार नहीं, इबरत हासिल करने के लिए तैयार नहीं। कई दफ़ा लोग आसमान से ज़मीन पर आ गिरते हैं, उन हालात से भी हम सबक नहीं सीखते, और माल और दौलत और इख्तदार का तकब्बुर हमारे अंदर मौजूद रहता है, जिससे हमेशा पनाह मांगते रहना चाहिए। तो हालात हमारे बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, इसका एहसास पैदा करें अपने अंदर और अपनी इस्लाह की कोशिश करें। बुखारी और मुस्लिम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर उसके रावी हैं, फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल मुस्लिमु अखुल मुस्लिम ला यज़लिमुहु वला युस्लिमुहु मन कान फी हाजति अखीहि कान अल्लाह फी हाजति ومن فرج عن مسلم قربة فرج الله عنه بها يوم القيامة فرج الله عنه بها قربة من قرب يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة। बहुत अहम हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, मुसलमान मुसलमान का भाई है,
इस एक जुमले की तरफ हम मुतवज्जे हो जाएं और जायजा लें अपना कि क्या वाकई हमारा ताल्लुक दूसरे मुसलमान से भाई जैसा है। आज तो सूरत हाल ये है कि अपना जो खूनी भाई है, सगा भाई है, वो अपना नहीं है और हम उसके नहीं हैं। झगड़े हैं, बेशुमार इख्तलाफात, और इख्तलाफ का सबब माल और दौलत, जमीन और जायदाद है, जबकि आम मुसलमानों के लिए इस रिश्ते का जिक्र फरमाया जा रहा है कि अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है, ला यज़लिमुहु, वो उस पर जुल्म नहीं करता है, वला युस्लिमुहु, और उसे बेयारो मददगार नहीं छोड़ता है, उसकी मदद और उसका ताउन बंद नहीं करता, उसका साथ देता है, उसे अकेला नहीं छोड़ता। उसके बाद फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन कान फी हाजति अखीही कान अल्लाह फी हाजतिही व मन फर्रज अन मुस्लिमिन कुर्बतन फर्रज अल्लाह अन्हु बिहा कुर्बतन मिन कुरब यौमिल क़ियामा, कि जो मुसलमान अपने भाई की मदद करता रहता है, उसमें लगा रहता है, अल्लाह ताला अपने उस बंदे की मदद करता रहता है, और जो मुसलमान अपने किसी भाई की तकलीफ को दूर करने में लगा रहता है, तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला उसकी किसी बड़ी तकलीफ को दूर फरमा देगा। कितनी बड़ी फजीलत है और कितना बड़ा अजर व सवाब है। इसी तरह फरमाया, आखिरी जो जुमला है बहुत अहम है, वमन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु यौमल क़ियामा, जो मुसलमान अपने भाई की पर्दापोशी करेगा, उयूब की पर्दापोशी, ऐबों पर पर्दा डालना, तो अल्लाह क़यामत में उस बंदे के उयूब पर पर्दा डाल देगा। हदीस के इस आखिरी जुमले पर गौर करें कि आज हमारा मुआशरा कहाँ खड़ा हुआ है। हम जब चार लोग, दो लोग, पांच लोग बैठते हैं, कोई मजलिस होती है दोस्तों की, वहाँ क्या होता है? मैं सुना है फला ने ऐसा किया है, कुछ पता है आपको फला के बारे में, फला ये जिक्र कर रहा था। इसी तरह की गुफ्तगू रहती और इसी अंदाज की चीज़ें हैं, यानी हमारी मजालिस, हमारी बैठकें लोगों के अयूब बयान करने में लगी रहती हैं, और गीबत और चुगली पूरा टाइम उसी में लगता है, खैर की, भलाई की, नसीहत की, अच्छी बातें कम होती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो अपने किसी मुसलमान भाई के ऐब पर पर्दा डालेगा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके अयूब पर पर्दा डालेगा। अयूब दो तरह के होते हैं, इसकी भी वजाहत कर दूं मैं। एक ऐसा ऐब है, होता है किसी इंसान में, कि जिसकी बुराई का असर पूरी मिल्लत पर पड़ता है और उसके नतीजे में मिल्लत को नुकसान पहुंचने का खतरा होता है, तो ऐसी किसी बुराई पर तो पर्दा नहीं डालना, बल्कि उससे लोगों को आगाह कर देना कि भी बच के रहना। लेकिन किसी के ज़ाती मामलात हैं, उसकी ज़ाती कमज़ोरियां हैं, आपके इल्म में आ गई, तो उसको छुपा लीजिए, पर्दा डाल दीजिए उस पर। अब मिसाल के तौर पर जो पहली बात मैंने कही है, एक आदमी अपनी बच्ची का रिश्ता तलाश करता है, या उसके यहाँ कहीं से रिश्ता आया, आप लड़के के पड़ोसी हैं या उसके दोस्तों के हलके में आप शामिल हैं, लड़की का बाप आपसे आकर मालूम करे कि भाई मुझे ज़रा उसके कैरेक्टर के बारे में, उसके मामलात के बारे में मालूमात करनी, तो उस वक्त जो हकीकत है बता देनी चाहिए, क्योंकि एक लड़की की जिंदगी का मसला है, यह बताना इस वाइद में शामिल नहीं होगा, इस बुराई में शामिल नहीं होगा जिसका जिक्र किया जा रहा है।
लेकिन किसी की ज़ाती तौर पर जो बुराइयाँ हैं वो अगर मेरे इल्म में आपके इल्म में आती हैं तो उनको छुपा लेना चाहिए। हम छुपाएंगे तो अल्लाह ताला हमारे भी बहुत सारे अयूब को छुपा लेगा। तो इस हदीस में कई बातें बयान की गई कि गरीबों की खिदमत करना, परेशान हाल लोगों की के काम आना और लोगों की तकलीफ़ों को दूर करना, इसका इतना बड़ा अजर है और इसकी फजीलत ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे की बराबर मदद करता है और उसकी तकलीफ़ों को दूर करता है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है सही मुस्लिम में, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके रावी हैं, बयान करते हैं कि वल्लाहु फी आउनिल अब्दी मा काना अल-अब्दु फी आउनि अखी, अल्लाह ताला अपने बंदे की मदद करता रहता है जब तक बंदा अपने भाई की मदद करता रहता है। तो ज़रूरतमंदों की तरफ किस दर्जे मुतवज्जे किया गया है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का मैं जिक्र कर रहा था, सीरत तैयबा को जब आप पढ़ेंगे तो उसकी इब्तदा होती है वही के नुजूल से, वही नाजिल होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ार में हैं, जिब्रील कुरान मजीद की वो आयात लेकर आते हैं जो सूरह अलक की इब्तदाई आयात हैं, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक। उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आते हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने पूरा वाक़या अपनी सही बुखारी में नकल किया है वही के बाब में, पहले इब्तदा ही में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, लकद खशीतु अला नफसी, अम्मा खदीजा से फरमाया कि मुझे अपनी जान का खतरा, ऐसे ऐसे वाकया मेरे साथ पेश आया, ये कैफियत मेरी हुई है तो मुझे अपनी जान के बारे में खतरा महसूस हो रहा है। फरमाती हैं फ़कालत खदीजतु कल्ला वल्लाहि मा युख़ज़ीक अल्लाहु अबदा, हरगिज़ नहीं, कसम है अल्लाह की अल्लाह ताला आपको कभी रुसवा नहीं करेगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई, नबुव्वत से सरफराज किए गए हैं, माई खदीजा को आपके निकाह में आए हुए 15 साल गुजर गए, 15 बरस का मुशाहिदा तजर्बा, साथ रहने का एक ताल्लुक वो उनकी नज़रों में है, उनके इल्म में है, उसी की रोशनी में कहती हैं कल्ला हरगिज़ नहीं, वल्लाहि मा युख़ज़ीक अल्लाहु अबदा, कसम है अल्लाह की अल्लाह आपको कभी ज़ाया नहीं करेगा, आपको रुसवा नहीं करेगा। क्यों, ये सब जो अगली बातें हैं वो हम सब के लिए काबिले तवज्जो है और हम सब अपना जायज़ा लें कि हम हमारी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, हम क्या ज़िम्मेदारियाँ अदा कर रहे हैं। कहती हैं इन्नक लतसिलुर रहीम व तहमिलुल कल्ला व तकसिबुल मादूम व तक़रिद दईफ व तुईनु अला नवाइबिल हक, 15 साल की रिफाकत, 15 साल की ज़िंदगी को 5 जुमलों में बयान कर दिया। बड़ी ज़हीन खातून थी, 5 जुमलों में बयान कर दिया 15 साल की रिफाकत, और इन 5 बातों में, 5 जुमलों में इबादत और रियादत का कोई जिक्र नहीं है, जो अल्लाह की याद में आप मशगूल रहते थे उसका जिक्र नहीं है। फरमाती हैं आप तो अखलाक़ आलिया के मालिक हैं और आप तो कुनबा परवर हैं, आप इतने बड़े अखलाक के मालिक हैं कि जिसकी कोई मिसाल दुनिया में नहीं है, और इसीलिए आप अपने कुराबतदारों का ख्याल रखते हैं, कुनबा परवरी करते हैं, खूनी रिश्तेदारों के हकूक़ अदा करते हैं, उनका ख्याल रखते हैं। ये पहली खूबी बयान की है।
उसके बाद फरमाती हैं वतहमिलुल कल्ला, आप तो बेकसों का बोझ उठाने वाले हैं, बेकसों का बोझ उठाते हैं आप। जिस इंसान के अंदर यह खूबी होगी कि वो बेकसों का बोझ उठा ले, उनका बोझ अपने सर पर ले ले, अल्लाह ताला उसको कभी रुसवा नहीं कर सकता। तीसरी बात फरमाई वतक्सिबुल मादूम, मुफलिसों के लिए आप कमाते हैं, आप जो कुछ रोटी रोजी हासिल करते हैं, जो कुछ कमाते हैं, वो तो गरीबों के लिए कमाते हैं, आप गरीबों की मदद कर देते हैं, गरीबों में बांट देते हैं, जो कुछ आपकी आमदनी है, जो कुछ आप कमाते हैं। भला ऐसा आदमी अल्लाह आपको रुसवा नहीं कर सकता। चौथी बात फरमाई वह तकरीब दईफ, आप तो आला दर्जे के मेहमान नवाज हैं, बेमिसाल मेहमान नवाजी आपके अंदर है, तो ऐसा आदमी जो मेहमान नवाज हो अल्लाह उसको रुसवा नहीं करेगा। और आखिरी बात फरमाती हैं वतुईनु अला नवाइबिल हक, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुश्किल वक्त में आप हक के साथ रहते हैं, हक पर कायम रहते हैं और हक पर कायम रहने वालों का साथ देते हैं। कैसे ही हालात हो, मुश्किल तरीन हालात में भी आपकी ये खूबी है कि आप हक का साथ देते हैं, हक पर कायम रहते हैं। ये पांच जुमले, पांच बातें माई खदीजा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाई और कहा कसम है अल्लाह की, अल्लाह आपको रुसवा नहीं करेगा। हौसला दिया, हिम्मत दी, ढारस बंधाई और उसके बाद अपने चचाजाद भाई वरका बिन नौफल के पास ले गई। वो बहुत बड़े ईसाई आलिम थे, तौरात का इबरानी से अरबी में तर्जुमा करते थे, उनके पास ले गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा वाकया सुनाया कि इस तरह से गार में मेरे साथ मामला पेश आया है। तो चूंकि उस वक्त के बहुत बड़े आलिम थे वो और माई खदीजा के चचाजाद भाई थे, उन्होंने कहा कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बशारत हो आपके लिए, ये तो वही फरिश्ता है जो मूसा पर नाजिल होता था, ये वही नामूस अकबर है, और मैं आपको इत्तला दे रहा हूं, पेशगोई कर रहा हूं कि आप जब दावत का काम शुरू करेंगे, जो पैगाम आप देंगे, आपके ये शहर वाले कुराबतदार आपके मुखालिफ हो जाएंगे और आपको आपके शहर से निकाल देंगे। अगर मैं मौजूद रहा आपका साथ दूंगा। बहुत बुरे आदमी थे। खुलासा ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का वो हिस्सा जो नबुवत से पहला है वो इतना शानदार है कि माई खदीजा ने उसको पांच जुमलों में बयान किया है। पांचों बातें खिदमत खल्क से मुताल्लिक है, पांचों बातें आम लोगों की खिदमत से मुताल्लिक है। मेरे भाइयों, हम कहाँ खड़े हैं, हम किस नबी के मानने वाले हैं, किस दीन के हामिल हैं, कौन सा हमारा दीन है, कौन से हमारे नबी हैं, कौन सा हमारा उसूल है। जरा सोचें कि आज हम तालीम के मैदान में हम पीछे हैं, रिफाही मैदान में हम पीछे हैं, रिफाही काम वही खिदमत खल्क। आज आप सिर्फ दिल्ली का जायजा ले लें, दिल्ली शहर जो मुल्क की राजधानी है, यहां मुसलमानों के अपने कितने अस्पताल हैं, गिनती के एक दो होंगे, तीन होंगे, चार होंगे। करोड़ों की आबादी में क्या तनासुब है इसका। हमारे कितने मेडिकल कॉलेज हैं, कितने इंजीनियरिंग कॉलेज हैं, कितने हमने गरीबों के गरीब बच्चों की तालीम के लिए इदारे खोले हैं, कितने स्कूल हमने कायम किए जहां गरीबों के बच्चे पढ़ लें। हम कहां खड़े हैं। आज दूसरी कौमें अस्पताल खोल रही हैं, उनके अस्पताल चल रहे हैं, फ्री इलाज कर रहे हैं और मजहब मिल्लत की कोई तफरीक भी नहीं है।
आप लोग रात दिन अखबारात में पढ़ते हो, खबरों में सुनते होंगे, हमें ये सब सुनने के बाद कुछ गैरत भी नहीं आती कि दूसरे कर रहे हैं काम हमारे करने का है, हम क्यों नहीं करते, हमें क्या हो गया है, ये काम तो सब हमारे हैं, हमारे करने के हैं, हमारे दीन ने हमें सिखाया है, बताया है, हमारे नबी की पूरी हयात इन्हीं कामों से भरी हुई है। किस किस तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीबों का साथ दिया और गरीबों का ख्याल किया, उनके लिए उम्मत को हिदायत दी हैं, उन हिदायत के नतीजे में, उन अमल के नतीजे में अजर का ऐलान किया है, बशारत दी है। तो हम लोग कहीं भी तो नजर नहीं आते। आज आप देखें वो कितने गरीब लोगों को रोजाना खाना खिलाते हैं, कितने गरीब लोगों को, हम कितने लोगों को खिला रहे हैं, उनके यहां हजारों लोग रोजाना खाना खा रहे हैं सुबह से शाम तक, और कोई आ जाए किसी भी मजहब का हो। एक छोटी सी कम्युनिटी है, मैं नाम नहीं लेता, आप लोग समझ जाएंगे, अकलियत है वो हमारी तरह, हमसे बहुत कम है तादाद में, बहुत कम है तादाद, लेकिन आप देखें उनके काम देखें, रोजाना हजारों लोग उनकी यहां खाना खाते हैं। और ये अल्लाह का कानून है कि जो आदमी इस्लाम पर नहीं है, इस्लाम अल्लाह और उसके रसूल का मुनकिर है, उसे उसके नेक आमाल का अजर दुनिया में अता हो जाता है, दुनिया में मिल जाता है। तो वो जितना खैर का काम दुनिया में कर रहे हैं, दुनिया में उसको उनको बदला मिल रहा, वो तरक्की कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। हमारे लिए तो डबल अजर है, हम ये काम करें तो दुनिया में भी हमारे लिए तरक्की है और आखिरत में भी हमारे लिए कामरानी और कामयाबी है, उनके लिए आखिरत में ही हमारे लिए दोनों जहां की कामयाबी है, उनके लिए एक जहां की कामयाबी है, वो लगे हुए हैं। तो हम गौर करें अपने ऊपर, तवज्जो दें इस जानिब कि हम लोगों की जिम्मेदारियां क्या हैं, हम क्या कर रहे हैं। हम तो पड़ोसी का ख्याल नहीं करते, हम तो अल्लाह माफ करें मस्जिद के इमाम का ख्याल नहीं करते कि उसने खाना खाया भी है कि नहीं, और अगर कभी अच्छा खिला दिया तो उसी का ताना मार देते कभी ना कभी, और उसके नतीजे में अपने किसी ना किसी काम के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। हमारा हाल तो ये है, अगर थोड़ा बहुत कुछ करते भी हैं तो उसे जाया कर देते हैं। नेकी करके एहसान जतलाना ये नेकी को जाया करना है, बर्बाद हो जाएगी, कुछ भी नहीं मिलेगा। इसलिए मेरे भाइयों तवज्जो फरमाएं, गौर करें हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं, अल्लाह और उसके रसूल ने हमें किस तरह जिंदगी गुजारने की तालीम दी है। अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक दे और उसके साथ अमल करने की तौफीक दे। अकुल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।